शांति ये मेरा सौभाग्य रहा है मुझे कई बार आपके बीच आने का अवसर मिलता है मैं जब भी यहाँ आता हूँ आपके बीच आता हूँ तो मुझे हमेशा एक आध्यात्मिक अनुभूति होती है इसके पहले अभी फरवरी में ही आपने मुझे जल जन अभियान को प्रारंभ करने के लिए आमंत्रित किया था मैंने तब विस्तार से इस बात को याद किया था कि ब्रह्मा कुमारी संस्था से कैसे मेरी आत्मीयता में एक निरंतरता रही है इसके पीछे परम पिता परमात्मा का आशीर्वाद भी है और राजयोगिनी दादी जी से मिला स्नेह भी है साथियों आजादी के इस अमृत काल में भारत की सभी सामाजिक और धार्मिक संस्थाओं की बहुत बड़ी भूमिका है ब्रह्मा कुमारी एक आध्यात्मिक संस्था के तौर पर समाज में नैतिक मूल्यों को मजबूत करने के लिए काम करती है लेकिन साथ ही आप समाज सेवा से लेकर साइंस एजुकेशन को प्रमोट करने सोशल अवेयरनेस बढ़ाने के लिए भी पूरी तरह समर्पित है माउंट आबू में आपका ग्लोबल हॉस्पिटल रिसर्च सेंटर ये वाकई उसका एक बहुत बड़ा उदाहरण है और मुझे बताया गया कि इंस्टीट्यूट के जरिए यहाँ आसपास के गांवों में हेल्थ कैंप किए जाते हैं रक्तदान शिविर लगाए जाते हैं अब जिस सुपर स्पेशलिटी चैरिटेबल ग्लोबल हॉस्पिटल का संकल्प ने लिया है वो भी इस क्षेत्र में स्वास्थ्य सेवाएं सुधारने में मदद करेगा आप सभी इस मानवीय प्रयास के लिए अभिनंदन के पात्र हैं। जब इरादा नेक हो समाज की सेवा का भाव हो तो ऐसे ही संकल्प लिए जाते हैं और संकल्प सिद्ध भी किए जाते हैं साथियों भारत में हजारों वर्षों से समाज में शिक्षा से लेकर गरीब और असहायों की सेवा तक की जिम्मेदारी हमारी आध्यात्मिक और धार्मिक संस्थाओं ने संभाली है मैं तो गुजरात भूकंप के समय से और उसके भी पहले से आपकी निष्ठा और हमारी बहनों की मेहनत का कार्य स्वयं साक्षी रहा हूं आप लोग जिस प्रकार से काम करते हैं उसे बहुत निकट से देखा है मुझे याद है कच्छ के भूकंप की उस संकट की उस गड़ी में आपने जिस सेवा भाव से काम किया वो आज भी प्रेरणा देने वाला है ऐसे ही नशा मुक्ति के लिए आपके अभियान हो पर्यावरण संरक्षण की दिशा में ब्रह्मा कुमारी के प्रयास हो जल जन अभियान जैसे मिशन हो एक संस्था कैसे हर क्षेत्र में एक जन आंदोलन तैयार कर सकती है ब्रह्मा कुमारी ने यह करके दिखाया है विशेष रूप से मैं जब भी आपके बीच आया हूं मैंने देश के लिए आपसे जो अपेक्षाएं की हैं उन्हें पूरा करने में आपने कभी भी कोई कमी नहीं छोड़ी है आपने जिस तरह देश भर के आजादी के अमृत महोत्सव से जुड़े कार्यक्रम आयोजित किए जब आपने पूरी दुनिया में योग शिविरों का आयोजन किया जब दीदी जानकी जी स्वच्छ भारत अभियान की ब्रांड एम्बेसडर बनी जब सभी बहनों ने स्वच्छ भारत की कमाल संभाल ली तो इसे कितने ही लोगों को देश के लिए काम करने की प्रेरणा मिली है आपके ऐसे कार्यों ने ब्रह्मा कुमारी में मेरे विश्वास को और भी कई गुना कर दिया है लेकिन आप जानते हैं कि जब विश्वास बढ़ता है तो अपेक्षाएं भी बढ़ती हैं और इसलिए स्वाभाविक है कि आपके प्रति मेरी भी अपेक्षाएं जरा ज्यादा बढ़ गई हैं मुझे आशा है राष्ट्र निर्माण से जुड़े नए विषयों को ब्रह्मा कुमारी इनोवेटिव तरीके से आगे बढ़ाएगी एक विकसित भारत के निर्माण के जरिए हम विश्व के लिए सर्वे भवंतु सुखेना के मंत्र को साक्षात करेंगे मुझे पूरा विश्वास है कि आप सबके एक बहुत ही उम्दा संगठन व्यापक रूप से फैला हुआ संगठन देश की इन प्राथमिकताओं के साथ जुड़ करके के नई शक्ति और सामर्थ्य के साथ अपना विस्तार भी करेंगे और राष्ट्र का विकास भी करेंगे इसी कामना के साथ आप सभी को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और मुझे आपने यहाँ बुलाया निमंत्रण दिया मैं हमेशा कोशिश करता हूँ जितना समय निकाल सकूँ आपके बीच आऊँ क्योंकि यहाँ मैं आता हूँ तो कुछ लेकर के जाता हूँ चाहे वो आशीर्वाद हो प्रेरणा हो ऊर्जा हो जो मुझे देश के लिए काम करने के लिए दौड़ाती है नई शक्ति देती है तो मुझे यहाँ आने का अवसर दिया इसलिए मैं आपका आभारी व्यक्त करता हूँ om శांतి